बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह आप सब भाइयों के लिए राजनपुरी प्योर गुलाबी बकरे दिखा रहा हूँ। तो जिस भाई दोस्त को चाहिए ना वो रब्ता कर सकते हैं सजावल गोट फार्म से। राजनपुरी बकरे आपको जितने भी चाहिए सीज़न लगाने के लिए आप हमारे फार्म का विज़िट कर सकते हैं। कल परसों आप हमारे फार्म पे आ जाए 26 तारीख और दूसरा महीना 2021 है। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान। ये बकरे देखिए माशाल्लाह 10 से 12-11 महीने की उम्र में है और सारे सीज़न लगाने के लिए, कारोबार करने के लिए, जो भी दोस्त सीज़न कमाना चाहते हैं, ईद तक बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ कमाना चाहते हैं, वो हमारे फार्म पर कॉल आ जाएं। नंबर हमारा लिखना है 0332 725 1817। आप इधर आ जाएं और ख़ुद देख के ख़रीदारी करें। और अगर आपको ऑनलाइन चाहिए, ये 20 अदद बकरे हैं और प्राइस इन सब की माशाल्लाह आपको 24,000 फ़ी बकरा लगाऊंगा। आप कल या परसों आ जाएं, ये ऑनलाइन ले आपकी मर्ज़ी है। फार्म पे आप आ जाएं, 30 चाहिए, 20 चाहिए, 50 बकरा भी चाहिए, आपको इंशाल्लाह ताला मिल जाएगा। मेरा नंबर 0336 80 56 786 है। तो अभी रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह जो भी दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं कल परसों हमारे फार्म पे आ जाए। सजावल गोट फार्म पे आपको सैकड़ों की तादाद में जानवर मिलेंगे, एक से बढ़ के एक बकरियां और बकरे। और ये अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने मौजूद है। 24,000 रुपये का फ़ी बकरा, उम्र 10, 11, 12 महीने। और ये अल्हम्दुलिल्लाह 2-4 महीने जो खड़े हुए ना, 4 से 5 महीनों में इनको अच्छी खुराक देके एक एक बकरा अल्हम्दुलिल्लाह 50-45 का आराम से सेल कर सकते हैं। अभी आपको 24 का मिल रहा है, 5-6 महीने आप खुराक देंगे, गंदम वंडा, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी रोज़ी आपको मिल जाएगी। हमारा सेल परचेज पॉइंट है, हम लेते हैं और सेल करते हैं, बिजनेस है हमारा। हमारे पास बकरे अल्हम्दुलिल्लाह एक महीने में 500-600 बकरा सेल होता है, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम सेल करते हैं, आगे बिजनेस करवाते हैं, दोस्तों को देते हैं, फिर सेल भी हम करवाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो भी दोस्त शौकीन हो, जो भी दोस्त कारोबार करना चाहता हो बकरों का, ये 20 अदद बकरे हैं, 24,000 रुपये का एक बकरा लगाऊंगा। कल परसों मेरे फार्म पे हैं, 20 चाहिए, 50, 100, 200 बकरा चाहिए, आपको इंशाल्लाह ताला मिल जाएगा। सजावल गोट फार्म पूरे पाकिस्तान में मशहूर फार्म है। हमारे पास आपको हर तरह का जानवर मिलेगा, हर तरह की नस्ल की बकरियाँ और बकरे मिलेंगे इंशाल्लाह। आपके सामने तादाद देखें, बकरों की खूबसूरत गुलाबी राजनपुरी बकरे मौजूद हैं और प्योर गुलाबी माशाल्लाह मौजूद हैं। इनको थोड़ी सी खिदमत करें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला रोज़ी देगा इंशाल्लाह ताला। आप सब भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। ये आपके सामने माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बकरे हैं, प्योर गुलाबी राजनपुरी में 20 अदद बकरे हैं और इंशाल्लाह ताला ये आप सब भाइयों के लिए बेहतरीन पैकेज है। न्यू वीडियो 26 तारीख है, आज दूसरा महीना 2021 है। 30,000-31,000 में बकरा आपको ईद तक पड़ेगा और 40 से 45, 50, 55, 60 हज़ार रुपये का बकरा एक सेल कर सकते हैं आसानी से इंशाल्लाह। आपके सामने देख सकते हैं गुलाबी राजनपुरी में सारे की तादाद माशाल्लाह 20 बकरियों की खूबसूरत क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। ये आपके सामने माशाल्लाह देख सकते हैं, बेहतरीन चीज़ें माशाल्लाह मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला रोज़ी दे। जो भी दोस्त खरीदारी करना चाहते हैं अभी रब्ता करें। मेरा नंबर 0336 80 56 786। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बकरे माशाल्लाह, ओरिजिनल राजनपुरी प्योर गुलाबी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें आपके सामने माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ें मौजूद हैं, बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी में गुलाबी राजनपुरी सीज़न 2021 के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। 20, 30, 100, 200, 300 बकरा चाहिए मेरे फार्म पर ज़रूर विज़िट करें। इधर आपको मुनासिब प्राइस में बकरे मिलेंगे सजावल गोट फार्म से। सीज़न कमाना है अल्हम्दुलिल्लाह, लाखों रुपए का फ़ायदा है। बच्चा तो ये इस काम में सुन्नत नबी भी है और इस काम में बहुत बहुत फ़ायदा है अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह।